कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट चाहिए तो इस रील को सेव कर लो, क्योंकि क्रिएटर्स और एडिटर्स तुम्हें ये इन्फॉर्मेशन कभी नहीं बताएंगे। हाँ जी मित्रों, फॉलो करने का क्या लोगे। अगर तुम कंटेंट क्रिएटर हो तो वीडियो में स्वाद लाने के लिए साउंड इफेक्ट्स का तड़का बहुत ही ज़रूरी है, और ये वेबसाइट तुम्हें देती है 3000 प्लस साउंड इफेक्ट, वो भी बिल्कुल फ्री में। अब सबसे पहले गूगल में सिंपली सर्च करना है mixkit.ai। अब तुम्हें वो साउंड इफेक्ट सारे मिल जाएंगे जो तुम चाहते हो। और लिंक चाहिए तो वीडियो में कमेंट करो लिंक, मैं आपको वो लिंक शेयर कर दूँगी।